इस टैक्सी की बीवी पेट से है, इसलिए टेंशन में सुट्टा फूंक रहा है। तभी नर्स ने आकर खुशखबरी दिया, मुन्ना है मुन्ना मुन्ना। इसके घर में एक छोटी टैक्सी का जन्म हुआ था। इतनी खुशी। तू मुझे छोड़ के मत जाना। अगले दिन छोटा टैक्सी भूख से रो रहा था, तो इसके लिए मोटर तेल गर्म करके लाया गया। इसके मम्मी पापा चाहते थे कि यह बड़ा होकर एक अच्छा टैक्सी बने, लेकिन इन भाई साहब को तो रेसिंग कार बनना है। गुस्सा होकर छोटा टैक्सी कमरे में आया। अंदर इसने रेसिंग कार का पूरा जुगाड़ बना रखा है। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? छोटा टैक्सी ने खुद को मॉडिफाई कर लिया। ये क्या हो गया? छोटा टैक्सी के बाप ने इसकी डिग्गी खोला 50 बार बोल रहे हैं पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, IAS बनो, और घर में बंद कर दिया। तो छोटा टैक्सी खिड़की से भागा।